साक्षी जी, आज हम आपके लिए शायरी का रिंगटोन वीडियो लेकर आए हैं। वो जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ बनकर रह जाते हैं। वो जो शोर मचाते हैं भीड़ में, भीड़ ही बनकर रह जाते हैं। वही पाते हैं जिंदगी की में कामयाबी, वही पाते हैं जिंदगी में कामयाबी, जो खामोशी से अपना काम कर जाते हैं, जो खामोशी से अपना काम कर जाता है। साक्षी जी, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा साक्षी जी।